दोस्तों दवाई बनाने के लिए हम लेंगे अनार के छिलके, दूध और सिलबट्टा कूटने के लिए। सबसे पहले हम सिलबट्टे में इसके छिलकों को, अनार के छिलकों को कूट लेंगे। फिर हम लेंगे एक पैन में हम डालेंगे 1 कप दूध। दोस्तों ये कूट गया है हमारा अनार का छिक्कर। अब इसको हम डालेंगे उबलते हुए दूध में और इसको पका लेंगे। इसके कसेलेपन को दूर करने के लिए इसमें डाल देंगे एक हम बतासा। दोस्तों ये जब गाढ़ा हो जाए तो तब इसे बंद कर देंगे और तो इसको एक बाउल में हम सारा छान लेंगे। दोस्तों ये बन गई हमारी खांसी की दवा। इसको दिन में 2-3 बार बच्चों को पिलाने से और बड़े भी पी सकते हैं। खांसी तुरंत दूर हो जाती है।